अगर मुझे कभी कभी एक्सरसाइज की आदत नहीं रही तो कैसे शुरू करूँ दोस्तों। ज़्यादातर लोगों को मेरे को मैसेज आ रहे हैं बिगिनर के। दोस्तों उसका एक ही आंसर है, छोटी छोटी एक्टिविटीज़ से स्टार्ट कीजिए। जिसे 10 मिनट का वॉक या 1 मिनट की रनिंग, ऐसे स्ट्रेचिंग की शुरुआत कीजिए धीरे धीरे से। इसका डायरेक्शन बढ़ेगा और आपके स्टेमिना भी बढ़ेगा दोस्तों, आपकी आदत बन जाएगी। इसी जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें, साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं। जय हिंद, जय भारत।